Hey there, hope you all are doing good. You might have seen this scene before. ये पानी कहाँ जाता है और आगे जाके क्या होता है? Are you curious to know about that? Okay, fine. ये मेरे स्कूल का रास्ता है. I cross this beautiful way every day almost. और ये ब्यूटी आगे जाके कुछ और ब्यूटीफुल चीज़ बनाता है. Do you want to know? It falls like Jaskool offshore into the river flowing downwards. इंतहा की खूबसूरत जगह. अगर आप ये वीडियो देख रहे हो किसी गर्मी वाले इलाके में बैठ के then it must give you some relief, हाँ, क्योंकि इस वीडियो को देख के आप फील करने वाले हो some kind of ठंडक ठंडक for your eyes, for your दिल एंड फॉर योर ब्रेन एज वेल. बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत खूबसूरत जगह है. अब आपको यहाँ गर्मियों में आना चाहिए. यहाँ पे सर्दी है आजकल. आई से इट कि सर्दी है आजकल, मत आना. बहुत सर्दी है. लेकिन अगर आपको पानी का शौक़ है लाइक माई डॉटर हु लव्स प्लेइंग विद वाटर, तो आपको यहाँ विज़िट ज़रूर करना चाहिए. इट स्टार्ट्स from somewhere behind my school and flows over here. It's on the main road, like in National Highway. Yes, I guess it's a highway from Muzaffarabad to to Chakoti. और उसके बीच में आपको ये waterfall नज़र आएगा. You must visit it. I visited it like plenty of times because I was born here, and you know, when you are born at some place, you keep visiting that place. This is the most beautiful scene, by the way, the most beautiful capture, according to me. बहुत खूबसूरत जगह है. You will find tea stalls over here. If you are a kind of snack eater person, you must be relaxed because यहाँ पे आपको ये सब कुछ मिलने वाला है. पार्किंग का कोई मसला नहीं है, सेफ्टी का भी कोई मसला नहीं है, प्राइवेसी का भी कोई मसला नहीं है. ऑल पीपल आर सो फ्रेंडली. यू विल फील सेफ, सिक्योर ओवर हेयर. और आपके लिए बेस्ट टाइम है विज़िट करने के लिए अकॉर्डिंग टू मी. आपको या तो सुबह सुबह आना चाहिए लाइक फ्रॉम 7 to 10, या फिर इवनिंग्स में लाइक 4 to 7. उसके बाद मगरिब हो जाती है. और ऐसी जगहों के बारे में आई एम अ स्कैरी कैट पर्सन एंड आई हैव हर्ड लॉट्स ऑफ ओमन्स अबाउट दिस. आपको ना डे लाइट में विज़िट करना चाहिए एंड मस्ट विज़िट दिस प्लेस व्हेन इट इज़ सनी आउटसाइड. ओके, डोंट फॉरगेट टू लाइक